Hello students, today we welcome you for the session on bookkeeping and accounts chapter 5 which is subsidiary books. Hello students, आज हम आपके साथ में chapter 5 और subsidiary books के ऊपर करेंगे जो कि है bookkeeping and accounting का महाराष्ट्र बोर्ड का syllabus. तो सबसे पहले तो हमें ये जानना है कि subsidiary books क्या होती हैं. जब हम एक जर्नल को डिफरेंट रिकॉर्डिंग जब हम करते हैं तो जर्नल हमारा प्राइमरी बुक ऑफ एंट्री होता है क्योंकि वही हमारा फर्स्ट पॉइंट होता है जहां पे हम एंट्रीज करते हैं. अब उन्हीं ट्रांजैक्शंस को जब हम डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड कर देते हैं तो वो हमारे लिए सब्सिडरी बुक्स हो जाती हैं, या जिनको सब्सिडरी बुक्स को हम बोलते हैं प्राइम बुक ऑफ एंट्री और द ओरिजिनल बुक ऑफ एंट्री, जिसमें हम फर्स्ट टाइम अकाउंटिंग रिकॉर्ड कर रहे हैं तो वो हमारी प्राइम बुक्स ऑफ एंट्री या सब्सिडरी बुक्स ऑफ एंट्री या ओरिजिनल बुक्स ऑफ एंट्री हो जाती हैं. तो सब्सिडरी बुक्स जर्नल का ही पार्ट है जिसको हम रिकॉर्डिंग करते हैं इनटू डिफरेंट कैटेगरीज, मतलब रिकॉर्ड कर रहे हैं इन अकाउंट्स इन डिफरेंट कैटेगरीज. सो सब्सिडरी बुक्स आर क्लासिफिकेशन ऑफ द जर्नल वेयर वी प्रिपेयर द बुक्स अकॉर्डिंग टू द क्लासिफिकेशन इन द जर्नल. नाउ दिस विल बी अ लिटिल बिट you'll be able to understand this better with the understanding of the types which are on the basis of the transaction. So when the transactions are there, you have to identify those transactions and accordingly you'll prepare the subsidiary books. Now on the basis of transactions, if we have to classify the subsidiary books, they are, first of all, it is our cash or the bank book, or this is simply a bank account like we do it in the ledger. This is the same cash account or bank account, it's the same as we prepare in the ledger. When we have one column, it is a single column cash book. When you have only the cash column here, it becomes a single column cash book. Then there is a bank book. This is nothing but your bank account simply. This is your bank account as we put it in the ledger, and single column cash book is the cash account as we put it in the ledger. So this is the same. Now besides this, we also have a two column cash book. A two column cash book means that instead of preparing one single column cash book and one bank book, we prepare the cash book with two columns. Like for example, I'm just showing you, this is my cash book. Here I put two columns. This column is my date column. Then I have particulars. Then ledger folio, journal folio. Then here I'm putting the cash and then the bank. And this side is my debit side. And the right side is my credit side. Here also on the credit side, date, particulars, then you have journal folio, then you have cash and bank. So all transactions which take place in cash will be recorded in the cash column. Whether it is debit or credit, they are recorded in the cash account. So instead of preparing a separate cash book, cash account, or a separate bank book or a bank account, we are preparing a two column cash book. So this is our two column cash book. And all transactions which relate to the bank are recorded on the bank column. So this is the bank and the cash. Therefore, it is known as a two column cash book. Sometimes you will also find there are triple column cash books. So we have one more in between here. Let me just put it here, and this will be here. So this will be our discount column. Any discount given or received will also be put here, and then this will become a three column cash book. So now we have three columns. We have discount, bank and cash. Here also cash, bank and discount. So three columns. So discount is recorded. If the discount is given to us, it is an income. It will be recorded on the credit side. If it is a discount which we have allowed to others, that means it's an expense for us, so we have to record it on the debit side.
सो स्टूडेंट्स, हमारा जो सबसे पहला टाइप ऑफ सब्सिडरी बुक्स है जिसको हम बोलते हैं कैश या बैंक, तो सिंगल कॉलम कैश बुक हमारा सिर्फ जो हमने लेजर में कैश अकाउंट बनाया ये वही कैश अकाउंट है जिसको अब हम यहाँ पर कैश बुक बोलते हैं, और जो बैंक का अकाउंट बनाते हैं हम वो हमारा यहाँ पे बैंक बुक कहलाता है। तो इट इज द प्राइमरी बुक्स ऑफ एंट्री जहां पे हम सबसे पहले ट्रांजैक्शंस एंटर करते हैं। और जब मैं अगर कैश बुक में दो कॉलम्स बना लेती हूँ, मैं कैश और बैंक दो कॉलम्स यहाँ पे कैश बुक में ही बना रही हूँ, इंस्टेड ऑफ ये दो अकाउंट बनाने के मैंने एक ही कैश बुक में कैश और बैंक अकाउंट दोनों बना लिया, तो ये मेरे लिए बन गया टू कॉलम कैश बुक। और अगर मैं इसमें कैश और बैंक के साथ डिस्काउंट कॉलम भी दोनों तरफ बना देती हूँ तो ये मेरी कैश बुक बन गई ट्रिपल कॉलम कैश बुक, जिसमें तीन कॉलम्स हैं अमाउंट के लिए, कैश, बैंक एंड डिस्काउंट। आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस। सिंगल कॉलम कैश बुक, बैंक अकाउंट, ट्रिपल कॉलम कैश बुक एंड टू कॉलम कैश बुक एंड ट्रिपल कॉलम कैश बुक। बिसाइड्स दिस वी ऑल्सो हैव वन कैश बुक विच इज नोन एज पेटी कैश बुक। जनरली क्या होता है, बड़े बिजनेसेस में हेड कैशियर होता है जो हर डिपार्टमेंट को थोड़ा थोड़ा कैश एक वीक के स्टार्ट में, मंथ के स्टार्ट में दे देता है टू डू देयर स्मॉल पेमेंट्स ऑन अ रेगुलर बेसिस। सो दे डोंट हैव टू बॉदर द हेड कैशियर एवरी टाइम इफ दे वॉन्ट टू मेक अ स्मॉल पेमेंट, बिकॉज हेड कैशियर टेक्स केयर ऑफ द ऑपरेशन ऑफ द होल ऑर्गेनाइजेशन। So individually keeping a record of all that becomes too hectic for him. So he gives it to the department and from that balance the each department keeps a record of the cash transactions, and at the end of the month or week they give the ledger to the head cashier, and the amount which is given to the petty cashier is known as impressed. So impressed is that amount which the head cashier gives to the petty cashier to do routine small expenses. The word petty itself means very very small. So head cashier does not want to be bothered for picking the payments for very very small items. So those are given as petty cash. So we prepare a petty cash book to take care of such small expenses. तो जितने भी हमारे पास छोटे छोटे खर्चे होते हैं तो हमारा जो हेड कैशियर होता है वो अपने पेटी कैशियर को दे देता है, जिससे वो अपने हफ्ते के, महीने के, 15 दिन के एक्सपेंसेस चलाते हैं। अब हेड कैशियर तो पूरे ऑर्गेनाइजेशन के लिए हेड कैशियर है, तो वो छोटे छोटे पेमेंट्स के लिए बॉदर नहीं होना चाहता, तो उसके लिए हर डिपार्टमेंट अपने कैश के लिए रिस्पॉन्सिबल हो जाता है, और वो अमाउंट जो हेड कैशियर पेटी कैशियर को या डिपार्टमेंट वालों को जो कैशियर है उसको देता है, उस अमाउंट को हम बोलते हैं इम्प्रेस्ड। इम्प्रेस्ड स्टार्टिंग ऑफ द वीक, स्टार्टिंग ऑफ द मंथ, डिपेंडिंग जैसा भी है उस पे दिया जाता है, और वीक के एंड में या मंथ के एंड में वो उनसे बैलेंस ले लेता है। अगर कुछ उसको और देना होता है तो इम्प्रेस्ड कवर करने के लिए अगले महीने और अमाउंट दे देता है, और अगर कुछ वापस आता है तो कम बैलेंस उनको दे देता है, सो दैट इम्प्रेस्ड हमेशा सेम अमाउंट रहेगा। तो ये हो गया हमारा कैश बुक के बारे में बातें। सो सेकेंड टाइप of transactions that we have are credit transactions. Generally in business we purchase goods on credit, we sell the goods on credit, and generally there are goods which we return to the suppliers. We don't like the goods, or they are defective, or they are not up to our specifications, so we return those goods. So there are purchases return. Similarly, to whom we have sold the goods, they may want to return back the goods to us because they are not as per their specification. So in that case, they will return the goods to us. So we have four types of credit transactions taking place: the purchase, the sales, the purchase return and sale return. And for all four of them, we have different set of books. So these books are known as purchase book, sale book, purchase return book and sale return book. We'll do the formats later on. Now you have to understand that on the basis of transactions, those are credit transactions, these four types of subsidiary books are prepared. जब हम general business में, general organization business में क्या करते हैं, credit की भी transactions होती है, हम कुछ सामान उधारी पे खरीदते हैं या हम कुछ सामान उधारी पे बेच देते हैं, तो उस केस में हमारा क्या होता है, तो purchase book जहां हमने उधारी पे खरीदा, या हमारा सेल्स बुक जहां हमने
क्रेडिट पे उधारी पे बेचा सामान। और इसमें ये भी हो सकता है कि कुछ कुछ जो हमने खरीदे हों हमें हमारी स्पेसिफिकेशंस के अकॉर्डिंग नहीं लगे, तो हमने उन गुड्स को वापस कर दिया उस सप्लायर को, तो उस केस में आ गई हमारी एक परचेज रिटर्न बुक। इस तरह की सारी ट्रांजेक्शन हम परचेज रिटर्न बुक में ट्रांसफर करते हैं। इसी तरह हो सकता है कुछ लोग जिनको हमने सामान बेचा हो, हमने सेल करी हो, उनको वो सामान उनके अकॉर्डिंग नहीं लगा और उन्होंने हमें वापस कर दिया हो, तो वो ट्रांजैक्शंस होती है हमारी सेल रिटर्न की, और सेल रिटर्न बुक में हम उनकी एंट्री करते हैं। तो आई होप आपको ये क्रेडिट ट्रांजैक्शंस की सब्सिडरी बुक समझ में आ गई होगी। उसके बाद आते हैं हमारे बिल के ट्रांजैक्शंस। ये बिल्स होते हैं हमारे बिल्स ऑफ एक्सचेंज। अगर हम किसी से परचेज करते हैं क्रेडिट पे, तो उस बंदे ने बोलता है हमको कि आप, क्योंकि उसको पेमेंट की हो सकता है उस पॉइंट ऑफ टाइम पे जरूरत हो, तो हम उसको एक प्रॉमिस दे देते हैं कि ओके हमने तुमसे उधारी पे गुड्स लिए हैं, पर दो महीने बाद, एक महीने बाद हम तुमको ये पेमेंट कर देंगे, और वो एक लिख के वो चीज उसको दी जाती है जिसका नाम होता है बिल। उस बिल में लिखा जाता है दैट आई प्रॉमिस टू पे दिस पर्सन आफ्टर अ पीरियड ऑफ वन मंथ टू मंथ वॉट एवर अ सम ऑफ रुपीज, जितने के गुड्स होते हैं तो वो अमाउंट स्पेसिफाई कर देते हैं। अब अगर वो पर्सन जो है जिसको हमने उधारी पे, जिससे हमने गुड्स खरीदे, उसको पैसे की जरूरत होती है, तो वो अपने बैंक में जाके बिल दे सकता है। सपोज गुड्स हमने उससे खरीदे 10,000 के उधारी पे, हमने बिल बना के दे दिया कि 10,000 के हम गुड्स उसको, 10,000 के अगेंस्ट पेमेंट जो है गुड्स की हम उसको एक महीने बाद करने वाले हैं। अब वो पर्सन के पास वो बिल ऑफ एक्सचेंज हाथ में आ जाता है, तो वो पर्सन अपना वो बिल ऑफ एक्सचेंज लेके अपने बैंक के पास जाएगा और बैंक को बोलेगा कि मुझे अभी मनी की जरूरत है, आप ये बिल रख लो जो एक महीने के बाद ऑनर होने वाला है, पर मुझे पैसे अभी दे दो। तो वो 10,000 के गुड्स में जो बैंक है वो बीच में अपनी कमीशन ले लेता है। सपोज उसने बोला मैं तो 9,500 दूंगा, 500 मेरे डिस्काउंटिंग चार्जेस होते हैं, तो इसको हम बोलते हैं बिल डिस्काउंट हो गया। तो वो बैंक हमको उस पर्सन को 9,500 दे देगा और बैंक का जो एक महीने के बाद रिकवरी होगी मुझसे, मैं बैंक को 10,000 दूंगी, तो 500 रुपए बैंक का इनकम हो जाता है। तो ये होते हैं हमारे बिल्स के ट्रांजैक्शंस। ये तो था हमारा बिल पेबल, जहां पे हमने बिल को पे करना है। इसी तरह बिल रिसीवेबल भी होते हैं। हमने क्रेडिट सेल कर दी किसी को, उस पर्सन ने हमें बिल दे दिया, अब हम हमारे बैंक में गए और पैसा ले आए, तो वो जो हमने रिसीव करना है वो हमारे बिल रिसीवेबल बुक में आएंगे, और जो हमने पेमेंट्स करनी है वो हमारी बिल्स पेबल बुक में जाती हैं। तो ये भी एक डिफरेंट काइंड ऑफ सब्सिडरी बुक है हमारे लिए। और बिल्स ऑफ एक्सचेंज के बारे में हम आगे बाकी के आगे के सिलेबस में कवर करेंगे। और लास्ट जो हमारा होता है अदर टाइप्स ऑफ सब्सिडरी बुक्स, जिसमें आते हैं हमारा जर्नल और लेजर। जर्नल हमारा प्राइमरी बुक ऑफ एंट्री, जिसमें हमने सबसे पहले रिकॉर्ड करा है ट्रांजैक्शन को, वो जर्नल। और लेजर, जर्नल से पोस्टिंग होती है हमारी लेजर में। लेजर भी हमने सीखा है कैसे बनाते हैं, जर्नल के दोनों एस्पेक्ट्स के लेजर्स बनते हैं और लेजर्स को लास्ट में बैलेंस किया जाता है। तो आई होप आपको ये सब्सिडरी बुक्स का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। आप लोग हमें लिखते रहिए, अपने कमेंट शेयर करिए, और हमें ये भी बताइए कि आप और किस तरह के सेशंस हमसे सुनना चाहते हैं। लेट अस फर्स्ट अंडरस्टैंड द फर्स्ट टाइप ऑफ सब्सिडरी बुक, दैट इज अ कैश बुक। हियर आई हैव टेकन सम ट्रांजैक्शंस व्हिच आर इन कैश, कैश इन हैंड, पेड टू एक्स, कैश परचेजेस, कैश रिसीव फ्रॉम वाई, कैश सेल्स एंड पेड फॉर स्टेशनरी। नाउ लेट अस मेक अ सिंपल कैश बुक और व्हाट वी कॉल इट एज अ सिंगल कॉलम कैश बुक। तो यहां पर मैं बना लेती हूं हमारा कैश बुक। ये हमारा सिंगल कॉलम डेबिट साइड, ये हमारा सिंगल कॉलम क्रेडिट साइड, जर्नल फोलियो एंड डेट। ये आ गया हमारा डेट, पर्टिकुलर्स, जर्नल फोलियो, अमाउंट। फिर से हमारा क्रेडिट साइड में डेट, पर्टिकुलर्स, जर्नल फोलियो एंड अमाउंट। और ये हमारा क्रेडिट साइड, ये हमारा डेबिट साइड। सो
पहला ट्रांजैक्शन है हमारा कैश इन हैंड 2500। कैश इन हैंड का मतलब दैट बैलेंस विच इज विद अस एट द स्टार्ट ऑफ द पीरियड, वट एवर पीरियड, वेदर इट इज मंथ और वीक और वट एवर। सो इट इज अ बैलेंस एंड कैश वी नो इज अ डेबिट बैलेंस। सो वी राइट इट हियर टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, वी गॉट 2500 इन हैंड। जब मेरा मंथ या वीक स्टार्ट हुआ तो मेरे पास स्टार्टिंग में 2500 रुपीज थे एज अ बैलेंस, सो वो हमारा कैश इन हैंड का यहां पर आ गया। सेकेंड एंट्री इज पेड टू एक्स। नाउ फ्रॉम दिस कैश 1000 इज गोइंग अवे, सो दिस डेबिट साइड इज वॉट एवर वी आर रिसीविंग इज ऑन द डेबिट साइड एंड वॉट एवर पेमेंट्स वी आर डूइंग इज ऑन द क्रेडिट साइड। So we are receive, we have paid 2x. So journal entry becomes x debit 2 cash. So if it is 2 cash, in cash book we'll write by x. So we have paid 1000 to x. Paid 2x, payment side mein x ko pay kar diya, to x ka naam aa gaya 1000 se, x's account 1000. Then we have cash purchases. This means we have purchased goods on cash. So our journal entry will be purchases debit to cash. Purchases also a payment. So payment will come on this side. So we'll put by purchases. So 500 is on the credit side because again it is paid. Then we have cash received from Y. Now our journal entry is cash is received, cash is coming in. So cash debit to Y. We have received from Y. So it's a receipt. So we'll write to Y's account, which is now 3000. 3000 we have received from Y. So it comes on the debit side because we are receiving this money. Then we have cash sales. Cash sales means cash is coming in, cash debit to sales. So sales is again on the debit side to sales account. That is 5000 we have received. Then we have paid for stationery. Stationery. 500 we have paid. So payment side, we are paying, journal entry becomes stationery to cash. So in this side it will be by stationery 500. We have purchased stationery for 500. Then we have another entry. By paid us a check of 1000. Y ने हमें चेक दिया 1000 रुपीज का. हमारी जर्नल एंट्री क्या बनी? चेक क्या है हमारा? बैंक, बैंक में जाएगा तो बैंक अकाउंट डेबिट टू Y. कैश बुक में आएगा नहीं, बिकॉज कैश बुक में सिर्फ जो ट्रांजेक्शन कैश में हो रही है हम वही रिकॉर्ड करेंगे. तो यहां पर Y हमको चेक दे रहा है, हम बना रहे हैं कैश बुक, जर्नल एंट्री है हमारी बैंक टू Y, तो कैश कहीं इन्वॉल्व हुआ नहीं, तो इसकी कोई भी यहां पर पोस्टिंग नहीं होगी क्योंकि ये ट्रांजैक्शन कैश में नहीं है. सो नॉन कैश वाले कोई आइटम्स अगर आएंगे तो हमारी कैश बुक में इसमें नहीं लिखे जाएंगे. अब सपोज एक एंट्री और ले लेते हैं, पेड रेंट 2000. अब ये रेंट है, एक्सपेंस है, पेमेंट है, किस साइड आएगा? यस, क्रेडिट साइड. सो वी पुट बाय रेंट अकाउंट 2000. नाउ ऑल द एंट्रीज आर कंप्लीट. व्हाट वी विल डू इज फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल टोटल. देख के पता लग रहा है विच साइड इज बिगर. दिस साइड इज बिगर, रिसीट्स आर मोर देन द पेमेंट्स, सो वी टोटल दिस अप. So the total comes 10,500 on this side. This I have written on both the sides with a double underline showing that this is the
total. Now we total this. This is 2000, 3000, 4000. So the difference is 6500. This difference will go as by balance carried down. So this is the balance of cash which is left with us. The total receipts were this much. The total payments we have deducted, and what we have got here is the balance. And this balance will go down on the opposite side as to balance brought down 6500. This is our cash account, cash book. So cash will have a debit balance. This reflects that cash is a debit balance. Although the balance was on this side, but we have to jot it down. And the side where it is brought down, we will consider that only. I hope you are able to understand the cash book. Do solve some of the questions of cash book, and if you have any problems, you can write to us. I hope आपको ये आज का single column cash book समझ में आया होगा. अगर आपको कोई specific problems हैं, तो आप हमें लिखिए, हम उनको solve करेंगे. और अपने feedback, comment, suggestions हमको देते रहिए. और साथ में ये भी बताइए कि आप हमसे और क्या-क्या पढ़ना चाहते हैं.